कैसा है बच्चा? एक नंबर बच्चा, 2 दांत लग रही है मुझे तो यहीं से, है ना? हाँ। चलो पास से ही देखें क्या है। ये है बच्चा साहब। तो अस्सलाम वालेकुम मेरे सभी भाइयों को, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। अल्हम्दुलिल्लाह आज है हमारा फार्म पर डे 18, डे 18 बेहतरीन तरीके से झमाझम। आज अपन ही सोए थे फार्म पर अल्हम्दुलिल्लाह। और गए थे घर, अपन पिला रहे हैं अभी फ़िलहाल की पोजीशन में बकरों को पानी, जो कि सुबह का टाइम है। पानी पिलाना ज़रूरी है बकरों को। 2 टाइम देते हैं अपन बकरों को पानी, एक 11, 12, एक ये 2-3 घंटे के समथिंग बीच में, और दूसरा पानी हम लोग पिलाते हैं रात में 8-9 के समथिंग, 8-9-10 जितने बजे भी पिलाते हैं। लेकिन पानी को पिलाते हैं हम लोग गरम या फिर किसी भी चीज़ के साथ मिला के, हल्दी मिलाकर, गुड़ मिलाकर, या अदरवाइज कोई भी चीज़ मिलाकर, ठीक है। तो आप पानी पिलाएं सर्दियों के टाइम रात में, तो गर्म ही पानी पिलाएं। हम तो दिन में भी गर्म ही पानी पिला रहे हैं सारे बकरों को अल्हम्दुलिल्लाह। तो चलिए पानी पिला दूं बकरों को, पानी पिला के समझते हैं क्या करना है क्या नहीं करना। तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी बेहतरीन तरीके से सारे बकरों को पानी पिलाकर सब बकरों को डाल दी अपन ने पत्ती। जो आप माशाल्लाह बेहतरीन तरीके से, हीरा बेटे भी, हीरा लाल साहब, पन्ना लाल साहब, आते रहिए, पिंकी, अन्ना भाई के, अन्ना मैन खाते हुए, ये इनका नाम अभी रखते हैं अपन। ये माशाल्लाह सारे बकरे अल्हम्दुलिल्लाह पत्ती खा रहे हैं अभी बेहतरीन तरीके से। कल क्या है कि कल मैं किसी को भी दिखा नहीं पाया क्योंकि सारे बकरों को अनस भाई ने खिला दिया था। मैं आया था फार्म पर लेट। आज मैं फार्म पर रुका हूँ तो अनस भाई भी लेट आएंगे, तो अभी मैं खिला रहा हूँ बकरों को। इसी तरीके से जब मैं खिला रहा हूँ तो उसी तरीके से कल अनस भाई ने खिला दिया था, ठीक है ना। तो ये हैं साहब। अब इनका नाम तो किसी भाई ने बताया नहीं, तो इनका नाम अपन इनके हिसाब से कुछ ऐसा रखेंगे। इनका नाम रख देते हैं अपन टाइसन। क्या कहते हैं आप? माशाल्लाह बेहतरीन टाइसन। तो साहब इनका भी नामांतरण कर दिया अपन ने, इनका नामांतरण करा अपन ने, इनका नाम रख दिया टाइसन, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह 43 kg तुले थे परसों के दिन अल्हम्दुलिल्लाह। अभी तक बकरे तोल नहीं पाए हम लोग, क्योंकि भाई क्या पता है आप लोगों को, है ना। जैसे तैसे तो हम सारे कामों को निपटा कर इसकी बारी नहीं आ पाती तोलने की। जो हमारे मेन ऐसा बकरा तोलना इम्पोर्टेंट है, लेकिन हम लोग जो समझते हैं बकरे को खिलाना, साफ करना, बकरों को भरना, ये इम्पोर्टेंट है। बकरा तोलना भी इम्पोर्टेंट है, लेकिन अपने नज़दीक जो है कि बकरे को खिलाना पिलाना और अच्छी केयर टेकिंग इम्पोर्टेंट है, ठीक है ना। तो कोई पार्टी बोलेगी बकरे तोलने के लिए, तो इंशाल्लाह अपन तोल के दे देंगे, कोई मसले वाली बात नहीं। तो चलिए सारे बकरे पत्ती खा लें, फिर उसके थोड़े टाइम बाद, आधा पौन घंटे बाद अपन इनको रख देंगे दाना खिलाते टाइम। और उसके बाद बकरे भरने की जो मामलेदारी है वो इंशाल्लाह अपन धीरे धीरे स्टार्ट कर देंगे, ठीक है ना। तो चलिए चलते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह आज है इतवार का दिन, जो कि हम लोग जाएंगे गांधीनगर। देखते हैं गांधीनगर में क्या मिलता है क्या नहीं मिलता, समझते हैं। फार्म पर डाल दिया ताला, ये हमारे अरबाज भाई इक्का साइड, क्योंकि हम जाएंगे गांधीनगर। गांधीनगर में देखे तो ज़रा घूम फिर के आए। वहाँ पर बकरों को खिला दिया था, सारी चीज़ें मेंटेन कर दी थी वहाँ पर। चलिए चलते हैं।
चुका है, हम लोग काफ़ी लेट आए, ठीक है ना, बहुत लेट आए हम लोग गांधीनगर पर मार्केट में। सिर्फ हम तो ऐसे घूमने के लिए आए क्योंकि हमारे फार्म से जो है 1 किलोमीटर है सिर्फ गांधीनगर बकरा मंडी। अल्हम्दुलिल्लाह आ गए। हमारे चच्चा बैठे हुए, मैं गौर से देख रहा हूँ। फेस कहाँ है फेस? ये बकरा बकरी आ गए। हम तो गांधीनगर जो है ना बिल्कुल गाड़ी से लेके जा रहा हूँ। हमारे इक्का सेठ हमें इसकी ध्यान दो, इक्का सेठ। अरे काले जुबर मार रही है। घुंघरू दिखा, ये बिक रहा है यहाँ पर घुंघरू सारी चीज़ों के। अच्छा मैंने बेचते हैं यहाँ साहिल साहब। ये सेहत का माल है जो कि दिखाएंगे थोड़ी देर बाद। पहले हम मिल रहे हैं, मुलाकात कर रहे हैं लोगों से, ठीक है ना। तो मिल गया फीस भाई, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम भाई। फीस भाई मंडी विजिट कराओ, क्या क्या है मार्केट में, क्या क्या है नहीं है दिखाओ, रेट मेट पूछ के सब तुम्हें बताओ हमें। यार उस्ताद बहुत लेट आया यार, अब तो पूरी मंडी लुट गई। नहीं कुछ नहीं, ये बकरी अच्छी है। बकरी कितने की है पूछ के बताओ। अरे कितने मांग रहा बकरी के? 16,000 बच्चे के साथ। कैसी है बकरी? एक नंबर, एक नंबर बकरी है यार। बच्चा देखो कितना बड़ा है ना। हाँ बकरी अच्छी है। ये बकरी भी बहुत जोरदार है फीस भैया। हाँ चलो, इसके तो रेट नहीं पूछ रहा है। बच्चा अच्छा दिख रहा है, गुलाबी वाला चोका माल दिख रहा है। आगे चले, क्या है फीस भाई बकरी का देख के क्या लग रही है? कैसा है बच्चा? एक नंबर बच्चा, 2 दांत लग रही है मुझे तो यहीं से, है ना। चलो पास से ही देखें क्या है। ये है बच्चा साहब माशाल्लाह। वो कितना मांग रहा है? बताओ तो। 30,000 रुपये मांग रहा। 30,000 रुपये मांग रहा। बच्चा अच्छा है। कहाँ से मिलेगा यार ऐसे नगीने? टोटल गांधीनगर में मिलेगा ऐसा? गांधीनगर बाजार में मिलेंगे ऐसे नगीने। जो भोपाल शहर में जितने भी बड़े बड़े बकरेबाज जो बकरे बेच रहा सब गांधीनगर से उठा रहा। सच्चा ये माशाल्लाह बेहतरीन बकरा है चोका। चलो फिर भाई माशाल्लाह अच्छा बच्चा। कुछ और एंटिक में? एंटिक में ही दिख रहा है। एंटिक में मुंडा दिख रही है। एंटिक में ही दिख रहा है। बेंटम बेंटम भी आते हैं सब गांधीनगर में माशाल्लाह बेहतरीन तरीके से। फिर भाई रेट पूछ के बताओ कितने का होना चाहिए। चच्चा ऐसा लग रहा है गुस्से में। नहीं पूछ लो फिर भी यार, कोई घबरा क्यों रहा फिर भाई यार। अरे चच्चा बेंटम कितने का है? 28,000 रुपये का। 28,000 रुपये का है बेंटम माशाल्लाह, फुल कसा हुआ, मुंडा भी अच्छा है। चलो फिर भाई आगे बढ़ा अपन। अब क्या दिखाएंगे फिर भाई आप? अब यार हमारे छोटू भाई का माल दिखा दो यार। छोटू भाई का माल कहाँ है? ये बना हुआ पूरा छोटू भाई। अरे माशाल्लाह ज़्यादा तो पीछे किया हुआ है। छोटू भाई की गाड़ी भी नहीं दिख रही, ऑटो भी चला गया छोटू भाई का। वो खड़ी हुई है गाड़ी। हाँ वो खड़ी हुई है गाड़ी और वो खड़े हुए हैं छोटू भाई माशाल्लाह। बकरा बकरी बने उससे ज़्यादा तो बेच चुका होगा, है ना। हाँ तोतापरी दिखा दो। कहाँ है तोतापरी? तोतापरी तो शायद उनके हैं, तैमूर गोट फार्म, है ना। एंटिक पीस माशाल्लाह अच्छा बच्चा। एक नंबर। तोतापरी भी आते हैं सब गांधीनगर में, तोतापरी सब आते हैं माशाल्लाह बेहतरीन तरीके से जमाजम। इधर क्या है समीर भाई का बाड़ा, ये समीर भाई लोग सब बैठ के बातें कर रहे हैं। कौन है? समीर भाई, शमीम भाई, आमिर भाई, पप्पू भाई और कौन है? शिबू भाई, सारे के सारे। अरे मेंढा अच्छा दिख रहा है फीस भाई। मेंढा एक नंबर। हाँ मेंढा दिखा, एक से एक मिलेगी भाई यहाँ, है ना। भोपाल शहर है ये। भोपाल शहर गांधीनगर बकरा मंडी है। हाँ गांधीनगर बकरा मंडी। गांधी माशाल्लाह लेके आए जब भी आए यहाँ, है ना। गांधी लेके आए। बिना गांधी के कोई नहीं है। गांधी की कोई लाइन नहीं है इधर। हाँ देखो आप मेंढा कितना तेज है। फुल फर्राट दिख रहा ये देखो आप, है ना। बहुत तेज है भाई। कितने का है फिर भाई? पैसे और पूछ के बता। कितने का है? 25,000 रुपये। और क्या चाहिए यार? 25,000 रुपये का है मेंढा माशाल्लाह बेहतरीन जमाजम मेंढा दिख रहा है बिल्कुल, फाइटर है फुल माशाल्लाह। अब क्या है फिर भाई नए में? नए में अपन और ही दिखाते हैं। नए में एंटिक दिखाओ फिर भाई। क्या है कि देखो जब नॉर्मल बकरी तो सब दिखा रहा है, अपन जो है कि सिर्फ खाली जो एंटिक पीस है माशाल्लाह एंटिक दिखा तो दिए इतने सारे। ये मेंढा ये बकरा बकरी ये सब तो एंटिक है। देखो आप। अरे ये तो नॉर्मल है, कॉमन है भाई, ये तो सब दिखा रहा है। कुछ ऐसे दिखाओ जैसे अपन ने बेंटम दिखाया, मेंढा दिखाया ये एंटिक में, कुछ जैसे नगीने बिल्कुल ऐसे गुलाबी दिखाया ये एंटिक में। लेट होगा यार, सुबह 10 बजे मंडी लगती है यार। सुबह 10 बजे मंडी लगती है, ये बात तो सच्चाई है। जब आते हैं टोटल एंटिक माल, प्योर माल आता है, जब असली माल आता है उस वक्त। पूरा कोटा बाजार का, मालवा मार्केट का, चारों तरफ से माल आता है यार उसका, है ना। गुजरी मुजरी सिरोही सब तो आता है। ये एंटिक दिख रहा है फीस भाई,
अरे उससे भी एंटिक खड़ा हुआ है। हाँ क्यों खड़ा हुआ है? अरे वो तो एक सींग ही नहीं है उसका। अरे सिंह अरे सींग नहीं नहीं है है। मगर एंटिक पे हो कितना है। अरे नहीं है। अरे देखो तो सही। अरे मानो यार। कहाँ से लाओ यार ये चेहरा? अच्छा वगैरह। कहाँ से लाओ? अच्छा वगैरह। तो कितना चिल्लाता है ये, कितना चिल्लाता है, भेड़ का दिखी नहीं। कुछ एंटिक में फेस भाई, हाँ कुछ एंटिक में एक वो मेंढा दिख रही है बहुत मेंढे के जबरदस्त। पास आप चलो, मैं आ रही हूँ। नहीं मैं नहीं जाऊंगा, मैं आप तुम्हें छोड़ के नहीं जाऊंगा, तुम पहले वीडियो बनवाओ जब भी जाऊंगा मैं। हमारा वो शादाब भाई जहरीले तो मिल लो हमारे। शादाब भाई जहरीले वो सुनाना बातें। तो चलो 1 मिनट शादाब भाई से मिल ले, फिर फेस भाई से करते हैं आगे की मंडी की तहकीकात। ये फैसिलिटी भी अवेलेबल रहती है। अभी अली फेस भाई ने मेरे सामने क्या करा कि ये भाई के पास थे ऑनलाइन पैसे, चच्चा को चाहिए थे कैश पैसे, ठीक है ना। तो ये फैसिलिटीज़ भी अवेलेबल रहती हैं। आप फेस भाई इनको ऑनलाइन अपने पास करा कर चच्चा को दे देंगे कैश, ठीक है ना। तो कोई ऐसा होता है ना कि ऑनलाइन नहीं चलाता, तो ये मंडी के ऑनर के हिसाब से इन चीज़ों का भी ख्याल रखते हैं फेस भाई। नहीं यार क्या है कि कोई चलाता है कोई नहीं चलाता है उस्ताद, तो इसलिए अपन के घर से कैश उठा के लाते हैं 1-1.5 लाख। हाँ सच्चाई है। क्या है, किसी को भी जरूरत, कोई का धन बिकने में ना रुके हाँ और कोई खरीदने में ना रुके। सच्चाई है। तो अपन कैसी सब भी में अल्हम्दुलिल्लाह अपने पास अगर कोई आता है या हाँ 24 और ये 24.5, 12.5 का बकरा बेचा था चाचा ने। चाचा पता नहीं क्या कहना चाह रहा। ये सुबह 13 का बिक चुका था। ये डबल का 30 बकरे तो 100 रुपये ऑनलाइन करके भाईजान के पास मादर चौथे गांधीनगर मेरी दुकान है, पैसे लेकर आ रही है, 500 का नुकसान हुआ। धोखा भी करके जाते हैं, धोखा भी करके जाते हैं, बहुत सारी मामले आ रही हैं। तो अब हमारे पता लगता नहीं, अब जिसमें कि ये यहीं के हाँ यहीं के हैं, ये ज्यादा दूर के नहीं, 15 किलोमीटर दूर के, मगर हाँ। काय का धोखा, ये जैसे एक विश्वास विश्वास कि भाई के ऊपर। मुझसे ले लेना, मैं डाल रहा हूँ। बड़ी बड़ी मामलेदारियाँ होती हैं साहब, क्या करें क्या नहीं करें, किसको कैसे समझाएं। फिर भाई एंटिक दिखाओ यार बिल्कुल। यार उस्ताद एंटिक पीस जितने भी तो सबको दिखा नहीं बिल्कुल एंटिक दिखाओ अब हमें तो। एंटिक बकरी पाए एंटिक बकरी दिख तो रही है एंटिक यार, बकरी दिखाएंगे ना कहाँ से अपन। लाओगे ऐसे? माशाल्लाह एंटिक गुलाब है। फेस भाई कितने की होगी? ये शायद सौदा चल लिया है लोग। अरे पूछ लो यार। चलने दो सौदा। अरे मांझा, अरे पूछो यार, सौदा आराम होता है। अरे पूछो यार, रेट तो पूछ लो, अपन थोड़ा ना खादी देंगे। अरे इसका रेट बता देना भाईजान। उसका ये बच्चा भी है शायद। बड़े भाई ये बकरा है नीचे से। साहब ये इसका बच्चा, बकरा है नीचे से। हाँ ये बचकाना है और ये है बकरी 18,000 रुपए की। मालवा माँ बेहतरीन। तो ये एंटिक है अपने भाई यार गांधीनगर। एंटिक पीस है पूरा, कहाँ से अब लाओगे? भाई मेंढा दिख रही है एंटिक बेहतरीन वाला। एंटिक की एंटिक देखेंगे अपन, टोटल क्या बिल्कुल नॉर्मल तो सब दिखा रहा, अपन एंटिक पे फोकस करेंगे जैसा भी है। ये देखो आप, कलर का बादशाह है ना, ओरिजिनल मेंढा। ओरिजिनल मेंढा है। कौन सी ब्रीड का है बेस भाई? अरे ये ब्रीड वहाँ की आएगी यार ये। रामपुरी। हाँ अब वो मुझे भी नहीं मालूम इस वजह नॉलेज से है कि कान का है मसला। है ना। हाँ ये पूछे का कान में पूछे कान, जितने पूछे कान होते हैं उतना ही क्वालिटी का बकरा मेंढा होता है। है ना। मेंढा तो अच्छा दिख रहा है फेस भाई, बहुत बेहतरीन तेज है, बहुत चौका तेज। मेंढा है। अब एक नंबर। पता नहीं साहब किसका है, भाजन का है। भाईजान का है साहब। चाचा मियाँ का मेंढा है माशाल्लाह बेहतरीन जमाजम। चाचा कितने का? 35,000 रुपये का, 35,048। 4 दांत का मेंढा माशाल्लाह, अच्छा मेंढा है। क्या मांगे? 35,000। अब वेश भाई कुछ और एंटिक देखे हैं, अब मुर्गा मुर्गी दिखा दो एंटिक वाले। अरे यार अब मैं कहता रहा हूँ लेट हो गया ना यार बाजार। अरे मैं लेट हो गया तो क्या हुआ भाई, दिखाओ तो कुछ चुन चुन के। ऐसे मुर्गे एंटिक आए दिख रही है, एंटिक है, कोई बरबरी दिखी बरबरी। ऐसे मुर्गे आते हैं ना, क्या है रसीला माल आता है यहाँ सब। चोका माल आता है। अरे चोका माल। देखो आप, हाँ कुछ दिख गया भैया फेस भाई को। फेस भाई को मुर्गी दिख गई बेहतरीन एंटिक वाली है भाई तू वो तो बता क्वालिटी क्या क्या होती है, हमें पता नहीं है। भाई सफेद चोट, सफेद पंजे, बताओ हमारे मजे मत ले भाई। जाओ। अरे नहीं यार पहलवान, मजे गाय को लेंगे यार। एक ही बची है भाई, 800 रुपए से तो ले आओ। देसी के बेहतरीन। रेट में आसिल, देसी के रेट में आसिल। तब जैसे इस तरीके से करो जैसे मुर्गे को करते हैं ना। आज वीडियो में आया माशाल्लाह बेहतरीन जमाजम। देख रहा ये कौन सी ब्रीड का है भाईयू? अपरास ये भी अबरास है।
वाह यार, जानदार मुर्गा है। कितने का है भाई ये? अबे रुपए, बार 4,000 रुपये का है भाई, है ना भाई? इसका साइज क्या होगा, मतलब कितने फीट का होगा ये? 14 इंच का है ना? हाँ। ये भी जो नंबर दिया इसकी खासियत, इसकी आँख माख में मामलेदारी रहती है कुछ, है ना? हाँ, अच्छा मुर्गा है चाचू। ये भी आपका ही है चाचू? जी ये भी मेरा ही अच्छा अच्छा। मुर्गा मुर्गी देख लिए माशाल्लाह, बेहतरीन हालत है। पहले मुर्गा मुर्गी दिख गया, अब ये क्या है मामलेदारी, क्या हुआ है? अबे कबूतर तो और दिखा दे। कबूतर भी है अब यहाँ पर भाई जानो। चलो भैया, धक्का लगवाएं फिर बाद में। तो घूम लिया अपन ने सारी की सारी गाने और बकरा मंडी। आई होप आपको पसंद आई होगी। तो फीस भाई बोले हाँ निकल जाओ भाई। नहीं आए। देखो मैं मंडी में बता दूं कि कितने बजे से कितने बजे तक आए आदमी। अगर बाहर से आ रही है तो कम से कम 9 बजे यहाँ टच हो जाए। कम से कम 9 बजे, है ना? इससे पहले, इसके बाद नहीं। इसके बाद का कोई मतलब तो चाहिए हो तो अपना 9 बजे से पहले आ जाए, है ना? है ना? और अगर पावर तोड़ी चाहिए ना तो 9 बजे से पहले ही टच हो यहाँ मंडी में। जब भी जाके क्या, हाँ, नग मिलेगा चौका वाला। नग चौका मिलेगा। जितने भोपाल शहर में जो बड़े से बड़े बकरा, छोटे से छोटा बकरा डालते हैं ना, हाँ, यहीं से उठा के डालते हैं, है ना? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बड़ी तो मंडी है चलिए भोपाल की। चलते हैं फार्म की तरफ, क्या है मामलेदारी समझते हैं। चलिए फिर भाई, अल्लाह हाफिज़। तो अल्हम्दुलिल्लाह गांधीनगर से हम लोग आ गए थे घर, और बकरे वकरे भी आप लोगों ने देख लिए होंगे इंशाल्लाह। और बाकी सारे बकरों को जो है अपन ने सेल्फ फीडिंग वाले को दाना भी खिला दिया था, पत्ते भी खिला दी थी, सारी चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह हो गई थी कंप्लीट। लगाना, झाड़ू लगाना बाकी है, जो कि बहुत ज़्यादा गंदा हो रहा है, ठीक है ना? झाड़ू लगा लेंगे इंशाल्लाह हम लोग। और जैसा भी है बकरों को पानी भी पिला दिया, सारी चीज़ें हो चुकी हैं। अब जो है इस वीडियो को अपन इंशाल्लाह यहीं ख़त्म करते हैं, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी, ठीक है? और बाकी नंबर है स्क्रीन पर, किसी को कोई भी बकरा पराई पर देना हो या फिर ऐसे कोई भी मसले मसाइल हो तो कॉल कर सकता है, ठीक है ना? और अनस भाई का नंबर भी है और मेरा नंबर भी है। तो चलिए भाई, मिलते हैं कल इंशाल्लाह, जो भी होता है जैसा भी होता है समझेंगे अपन कल। चलिए, अल्लाह हाफिज़।